भाई ये टशन मत मारो छोटी लोकेलिटी में, तुम्हें नहीं पता कहाँ कैसे लोग हैं। ये देख घुसते ही इन्होंने जो एक्सीलेटर दिया ना टशन मारने के लिए, पकड़ ली भाई। भाई लोकेलिटी में लोगों का भरोसा नहीं है, बेमतलब चेप हो जाते हैं। और तुम पे तो वैसे ही जो ज्यादा एक्सीलेटर धुआं आवाज आवाज करोगे तो क्या दिक्कत है तो बताइए। क्यों कर रहे हो यहाँ पे? तो और बंदे निकल आएंगे भाई। और टशन मारने महंगी पड़ जाती है छोटी लोकेलिटी में, मैं बताऊँ। तुम इतनी महंगी बाइक है, इतनी मेहनत कर रहे हो, चला भी रहे हो, वीडियो भी बना रहे हो, तो भाई बच के चलाओ। छोटी लोकेलिटी में कब कौन चेप हो जाए भरोसा नहीं। वो देख भाई फन्ने खा जोश में आके बुढ़ाओ। वो देख भाई वो फुल्लड़ने के मूड में आ गया। तो भाई लोगों का भरोसा नहीं है। गर्मी में बैठे हैं लोग, बच के रहो भाई। हम तो यही कहेंगे थोड़ा सा हिसाब से चलाओ, ये मतलब चेप हो जाएंगे। वो देख पूरी पब्लिक भाई निकल लो शांति से आराम से।